नंबर 1, टिश्यू में थोड़ा चावल डालो, फिर उस पर परफ्यूम स्प्रे करो। अब रबर बैंड से छोटा पोटला बनाकर कपड़ों के बीच रखो। अलमारी लंबे समय तक फ्रेश महकेगी। नंबर 2, कुशन को सीधे धूप में मत रखो। पहले हैंगर को कवर के अंदर डालकर जिप बंद करो। इससे चारों तरफ हवा लगेगी और कुशन जल्दी सूख जाएगा। नंबर 3, स्टीम आयरन के पानी में थोड़ा कंफर्ट मिलाओ, फिर कपड़ों पर आयरन करो। कपड़ों से लंबे टाइम तक अच्छी खुशबू आती रहेगी। नंबर 4, 2 हैंगर में फ्रिज वाला वायर रैक जिप टाई से बांधो, फिर रॉड पर टांग दो। लो मोजे और छोटे कपड़े सुखाने का आसान स्टैंड तैयार है। नंबर 5, बारिश में जूतों के ऊपर रबर शू कवर पहन लो। इससे जूते गीले और गंदे नहीं होंगे।